अरे बच्चों, ये क्या है? ये तो बहुत सारे खिलौने कितने गंदे हो गए हैं मिट्टी के अंदर। ये किसने कर दिया यहाँ पे? उई, ये क्या है? ये तो शेर है। शेर के सामने सुपर बाइक है हमारी। उई, ये क्या? हाथी। हाथी के सामने स्पाइडरमैन है। कहीं स्पाइडरमैन को हाथी खा ना जाए। उई, शेर खा ना जाए। अरे ये क्या? ये तो हंक है। अरे स्पाइडरमैन के सामने शेर है। स्पाइडरमैन का बहुत ज्यादा खतरा है, कहीं स्पाइडरमैन को खा ना जाए। अरे हमारा ट्रैक्टर भी पड़ा है। ओए ये तो मिनी ट्रैक्टर। नहीं नहीं नहीं, मिनी ट्रैक्टर है ये तो। ओए ये क्या है? ये तो हमारा डम। और ये क्या है बच्चों? ये तो बड़ा अजीब सा जानवर है। क्या है ये? कमेंट में बताओ। चलो अब। अरे ये क्या? ये तो हमारी शार्क है। शार्क मछली भी यहाँ पे पड़ी है और एक मछली ये यहाँ पे पड़ी है। चलो इनको पानी में वॉश करके देखते हैं। साफ पानी है, इस पानी में अब हम इनको वॉश करने वाले हैं। तो चलो आगे देखते हैं। तो सबसे पहले इस शेर को उठा करके देखते हैं। इस शेर को रखते हैं इस ट्रॉली में और स्पाइडरमैन को भी रखते हैं इस ट्रॉली में। कभी स्पाइडरमैन शेर को खा जाए। उस ट्रॉली को लेकर के चलते हैं पानी के अंदर। चलो। ओ ये क्या? ये तो हमारी ट्रॉली आ गई पानी के अंदर। चलो अब दूसरे सामानों को ला करके देखते हैं। हाथी को लेकर के जाए या सुपर बाइक को लेकर के जाए? चलो चलो सुपर बाइक को लेकर के चलते हैं। सुपर बाइक के ऊपर बिठाते हैं हंक को। हंक बैठ जा भाई सुपर बाइक के ऊपर। छो हंक कितना प्यारा लग रहा है। नो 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 नो, ये तो गिर गया पानी के अंदर। चलो ट्रैक्टर के ऊपर इस प्यारी सी मछली को रख देते हैं। चलो इस मछली को रख करके मिनी ट्रैक्टर को लेकर के चलते हैं वॉश करने के लिए। हमारा मिनी ट्रैक्टर। चलो। ओए ये क्या? ये भी गिर गया। चलो अब दूसरे आइटम को वॉश करते हैं। अब इस फाइटर जेट को लेकर के चलते हैं वॉश करने के लिए। फाइटर जेट बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं बच्चों। को लेकर के चलते हैं। और ये क्या? ये भी फाइटर जेट भी गिर गया पानी के अंदर। चलो इस डम्फर को लेकर के चलते हैं। डम्फर के अंदर शेर को रखते हैं ना। चीता है ये तो बच्चों। और चीते के साथ साथ में इसको झींगे को भी रखते हैं। झींगे को आगे रख देते हैं और शेर को पीछे रख देते हैं। कभी झींगा शेर को खा जाए। बच्चों ये तो बड़ा प्यारा लग रहा है। ये गया पानी में। ओए नो, झींगा का तो पता ही नहीं चला। शेर यहाँ पे घूम रहा है। और ये वाला भी शेर, वो टाइगर था, ये शेर है। पास ही 3 आइटम बचे हैं। एक ऑटो है, एक हाथी है और एक मछली है। चलो इनको भी लेकर के चलते हैं पानी के अंदर। ऑटो को ऊपर हाथी को बिठा देते हैं और हाथी के ऊपर इस मछली को बिठा देते हैं। बच्चों ये भी पानी के अंदर चला गया। देखो तो कितने प्यारे खिलौने लग रहे हैं। चलो इनको वॉश करके अच्छे से इस पानी के अंदर सबको न्यू कर देते हैं। फाइटर जेट को वॉश करते हैं और वाह भाई वाह, ये तो बहुत ज्यादा क्लीन हो गया है बच्चों। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए था। इसको यहाँ पे रख देते हैं। अब इस हाथी को वॉश करते हैं अच्छे से। देखते हैं क्या आता है। कितना प्यारा हाथी हो गया। तो बहुत ज्यादा डरावना लग रहा है। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अब इस मछली को वॉश करते हैं। कितनी प्यारी मछली है। अरे ये तो मुंह भी फाड़ ली, इसने कुछ खाया हुआ है शायद। इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अब स्पाइडरमैन, नहीं नहीं स्पाइडरमैन ही है ये। स्पाइडरमैन को अच्छे से वॉश कर देते हैं। कितना क्लीन हो गया स्पाइडरमैन। इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अब इस चीते को वॉश करते हैं। चीता कितना प्यारा लग रहा है। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अब इस प्यारी सी मछली को वॉश करते हैं। कितनी लंबी नाक है इस मछली की तो। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। झींगा झींगा काट नहीं ले कहीं ये। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अब सुपर बाइक को वॉश करते हैं। ये तो बहुत ही ज्यादा क्लीन हो गई है बच्चों। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अब हंक को वॉश करते हैं। कितना प्यारा हंक लग रहा है ये तो। ये तो लाइट भी जल रही है शायद इसकी। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अब इस शेर को वॉश करते हैं। ये शेर कहीं काट नहीं ले बच्चों। चलो इसको भी वॉश कर देते हैं। इसको यहाँ पे रख देते हैं। अब ये क्या है? ये तो ट्रैक्टर दबा पड़ा है हमारा। ट्रॉली भी वॉश कर दी, इसको भी यहाँ पे रख दिया। अब इसको वॉश करते हैं। इसको वॉश करके इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अब ये तो डंपर है हमारा। इस डंपर को भी वॉश कर देते हैं। इसको यहाँ पे रख देते हैं। ये क्या? ये तो मिनी ऑटो है हमारा। इसको वॉश कर दिया। इसको कितने बहुत सारे खिलौने हो गए। चलो अब देखते हैं और क्या बचा है। अरे ये तो हमारा मिनी ट्रैक्टर बचा था। मिनी ट्रैक्टर को अच्छे से वॉश कर लेते हैं। चलो ये भी अच्छे से वॉश हो गया है। इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। कितने बहुत सारे खिलौने हो गए हैं अब। चलो